सिंगा सन्ही लूठे राजवन सोने भृकुटी तानी थी, बुड़े भारत में भी आई, फिर से नई जवानी थी गुमी हुई आजादी की, कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की, सबने मन में ठानी थी चमक उठी सन्सक्तावन में वह तलवार पुरानी थी, वुंदे लेहर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जासी वाली रानी थी कानपूर के नाना की मुँबोली बहन छबीली थी, लक्षमी बाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी नाना के संग पढ़ती थी वह नाना के संग खेली थी बर्ची धाल क्रिपान कटारी उसकी यही सहेली थी वीर सिवाजी की गाथाएं उसको याद जबानी थी बुंदे लेहर बोलों के मुँँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी लक्षमी थी या दुरगा थी वह स्वयम वीरता की अवतार देखू मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब सिकार सैन्य घेरना दुरग तोड़ना ये थी उसके प्रियखिल हुबार महाराष्ट की कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जहांसी वाली रानी थी हुई बीरता की वैभव के साथ सगाई जहांसी में ब्याह हुआ रानी बन आई लच्मी वाई जहांसी में राज महल में बजी बधाई खुशिया च्छाई जहांसी में सुगट बुंदेलों की विरुदावली सीवह आई जहांसी में चित्रा ने अरजुन को पाया शिव को मिली भवानी थी बुंदेले हर बोलों की मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जहांसी वाली रानी थी उदित हुआ सोभाग्य मुदित महलों में उदिया ली छाई किन्तु काल गती चुपके चुपके काली घटा घेर लाई तीरी चलाने वाले कर में उसे चुणिया कभभाई रानी बिदवा हुई हाए विदि को भी नहीं दयाई निस्तंतान मरे राजा जी रानी शोक समानी थी वुंदेले हर बोलों के मूँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जहांसी वाली रानी थी बुझा दीप जहांसी का तब डल हौजी मन में हर्शाया राज हलप करने का उसने यह अच्छाव सर पाया फौरन फोज बेज दुर्ग पर अपना जंडा फैराया लावारिस का वारिस बनकर विटिस राज जहांसी आया अश्रुपून रानी ने देखा जहांसी हुई बिरानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँं हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वा तो जहांसी वाली रानी थी अनुने बिने नहीं सुनती है विकट सासकों की माया ब्यापारीवन दया चाहता था जब वह भारत आया डलहोजी ने पैर पसारे अब तो पलट गई काया राजाओं नवावों को भी उसने पैरों ठुकराया रानी दासी बनी बनी वह दासी अब महरानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँं हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी चिनी राज धानी दिल्ली की लखनव छीना बातों बात कैद पेशवा था बिठूर में हुआ नागपुर का भी घात उदैपूर तंजोर सतारा करना टक की कौन विशात जबकि सिंध पंजाब ब्रह्म पर अगी हुआ था वज्र निपात बंगाले मदरास आदि की भी तो वही कहानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी रानी रोई रनिवासों में बेगम गम से थी बेजार उनके गहने कपड़े बिकते थे कलकते के बाजार सरे आम नीला मुछा पुते थे अंग्रेजों के अखवार नागपुर के जेबर लेलो लखनव के लो नौलख हार यूँ परदे की इजट परदेशी के हाथ बिकानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जासी वाली रानी थी कुटियों में भी विशम वेदना महलों में आहत अपमान वीर सैनिकों के मन में था अपने पुर्खों का भिमान नाना धुन्धू पन्तु पेशुवा जुटा रहा था सब सामान और बहिन छबिली नेरण चंडी का कर दिया प्रकट आवान हुआ यग्डि प्रारंभूने तो सोही जोती जगानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जहांसी वाली रानी थी महलों ने धियाग जोपडी नेजवाला सुलगाई थी यह स्वतंत्रता की चिनगारी अंतरतम से आई थी जहांसी चेती दिल्ली चेती लखनव लपटें चाई थी मेरट कानपुर पटना ने भी भारी धूम चाई थी जबलपुर कोलापुर में भी कुछ हल चल उकसानी थी बुंदेले हर बोलों की मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जहांसी वाली रानी थी इस स्वतंत्रता महायग्य में कई वीरवर आये काम नाना धुन्डु पंत तांतिया चतुर अजिमुला सरनाम एमद साह मौलवी ठाकुर कुमर सिंग सैनिक अभिराम भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगी जिनके नाम लेकिन आज जुर्म कहला थी उनकी जो कुरुबानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जहासी वाली रानी थी इनकी गाथा छोड़ चले हम जहासी के मैदानों में जहां खड़ी है लक्षमी बाई मरद बनी मरदानों में लेफ्टिनेंट वाकर आप पहुचा आगे बढ़ा जवानों में रानी ने तलवार खीचली हुआ दुंद आसुमानों में जखमी होकर वाकर भागा उसे एजब हैरानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जहासी वाली रानी थी रानी बढ़ी काल पी आई करसो मील निरंतर पार घोडा ठककर गिरा भूमी पर गया स्वर्ग तत काल सिधार यमुना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार विजई रानी आगे चल दी किया ग्वालियर पर अधिकार अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी रजधानी थी बुंदेले हर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जहासी वाली रानी थी विजई मिली पर अंग्रेजों की फिर से नाघिर आई थी अबके जनरल इसमित सम्मुक्ता उसने मूं की खाई थी काना और मंदरा सक्या रानी के संग आई थी युद छेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी पर पीछे ही रोज आ गया हाए घिरी अब रानी थी बुंदे लेहर बोलों के मूं हमने सुनी कहानी थी कूबलड़ी मरदानी वातो जहांसी वाली रानी थी तो वीरानी मार काट कर चलती बनी सैन के पार किन्तु सामने नाला आया वा था संकट विशम पार गोडा अला नया घोडा था इतने में आ गये सवार रानी एक शत्र बहु तेरी होनी लगे वार उपरुवार घायल होकर गिरी सिंगनी उसे वीरगती पानी थी बुंदेले हर बोलों की मुह हमने सुनी कहानी थी खूबलड़ी मरदानी वातो जहांसी वाली रानी थी रानी गई सिधार चिता अबूस की दिव्य सवारी थी मिला तेज से तेज तेज की वह सची अधिकारी थी अभी उम्र कुल तेश की थी मनुझ नहीं अवतारी थी हमको जीवित करने आई वह स्वतंत्रता नारी थी दिखा गई पथ सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी बुंदेले हर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जासी वाली रानी थी जाओ रानी याद रखेंगे ये कृतग्य भारत वासी यह तेरा वलिदान जगावेगा स्वतंत्रता विनासी हो वे चुप वितिहास लगे सच्चाई को चाहे फांसी हो मद माती बिजय मिटा दे गोलों से चाहे ज़ांसी तेरा इस मारक तू ही होगी तू खुद मिट निसानी थी बुंदेले हर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जासी वाली रानी थी सिंगासन लूठे राजवन सोने भृकुटी तानी थी बुड़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी तूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमक उठी सन सक्तावन में वह तलवार पुरानी थी बुंदेले हर वोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वातो जासी वाली रानी थी जासी वाली रानी थी तो मित्रो यह थी जासी की रानी की कहानी इसकी रचईता है सुभद्रा कुमारी चवान आपको कैसी लगी क्रप्या कमेंट बाक्स में लिखिएगा सब्सक्राइब किजिए ये चैनल और लाइक किजिए शेयर किजिए ये वीडियो बहुत बहुत धन्यवाद